गाइस हमारा बन चुका है यहाँ पे चिकन करी और यहाँ पे है पुलाव, मतलब जो राइस है बिरयानी राइस वो भी बन गया है फाइनली। रात के 2 भाई। पक्का तुमने खाया है, देखा है खा के? लग रहा है भाई, अगर नहीं बनेगा तो मैं रायता से काम चला लूंगा। छापड़ मारूंगी तो रायता से काम चला लूंगा। इतना मेहनत करके 2 घंटे से खड़ी हूँ यहाँ पे इस गर्मी में, दिख रहा है ना तुमको? साथ में मैं भी तो खड़ा हूँ। तुम वहाँ बैठ खड़ा हूँ आज भी।